हेलो गाइस, वेलकम टू माय न्यू वीडियो। अगर आपका फ्रिज लॉक हो चुका है चाबी से और आप चाबी को ऐसे करके फेंक देते हैं, तो मैं आपको बताता हूँ एक चीज़। आपको ये राइट हैंड लेना है और दोनों को पकड़ना और ऐसे खींच देना है। देखिए गाइस, ऐसे खींच देना है तो आपका फ्रिज इधर खुल जाएगा। लेकिन इधर एक परेशानी, इधर दोनों चीज ये ऊपर वाला भी खुल जाएगा और नीचे वाला भी खुल जाएगा। ठीक, इसकी बस परेशानी है बस। तो आप ऐसे करके ना ये अपने डोर को ऐसे करके खोल सकते हैं। देखो, मैंने लॉक भी लगा रखा है, मैं आपको दिखा भी देता हूँ। देखो, देखने वाला किया। ओ मेरा कौन चीज, आप ऐसे खोलोगे ना तो ये खुल जाएगा। जरूरी नहीं है कि इधर से ऐसे खोलो, ठीक, ऐसे भी खोल सकते हो आप। बस आपको अगर दोनों चीजों की जरूरत हो तो खोलो। ठीक, बाय बाय।